हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल। एंड आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आप एक पीसी बिल्ड कर रहे हो 35,000 का, 40,000 का, इस टाइप का, एंड आप सोच रहे हो एक बढ़िया सीपीयू लेने का जो कि आपके लिए फ्यूचर प्रूफ रहे, एंड फ्यूचर में अगर तुम सोचते हो अपग्रेड करने का, एक तगड़ा ग्राफिक्स कार्ड लगाने का, क्योंकि अभी आप 30-35,000 के बजट में पीसी बिल्ड कर रहे हो, 40,000 के बजट में पीसी बिल्ड कर रहे हो, तो मे बी अभी आपका बजट इतना ज़्यादा ना हो, आप एक मिड रेंज का ग्राफिक कार्ड लो। लेकिन फ्यूचर में हो सकता है आप एक अच्छा ग्राफिक कार्ड लगाओ, हो सकता है आप एक तगड़ा ग्राफिक कार्ड लगाओ, तो आपको एक ऐसा सीपीयू चाहिए जो कि उनको भी बॉटलनेक ना करे, एकदम स्मूथ चले। फ्यूचर का हो सकता है आप 30 सीरीज का ग्राफिक कार्ड लगाओ, तो बॉटलनेकिंग नहीं होनी चाहिए। तो ऐसा सीपीयू मैं बताने वाला हूँ। अब ये जो सीपीयू है, ये कई लोगों को पता होगा, बट कई लोग जो है वो उनके होश उड़ जाएंगे ना। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ Ryzen 5 1600 की ना। मैं 1600 की क्यों बात कर रहा हूँ, जबकि यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन अवेलेबल है जो कि i3-9100F। एंड मैं किसी भी सेंस में ये नहीं बोल रहा कि i3-9100F एक बेकार सीपीयू है, नहीं। i3-9100F एक अच्छा सीपीयू है, अच्छी परफॉर्मेंस तुम्हें प्रोवाइड करता है जिस प्राइस पे वो आता है। और ये इंटेल का एक अकेला सीपीयू है जो कि कुछ सेंस बनाता है इस वक्त पे, मतलब कि एक ऐसा सीपीयू इंटेल का जो कि कुछ लॉजिक बनाता है, वरना बाकी सारे सीपीयू इलॉजिकल हैं और वर्थलेस हैं, उनको लेने का कोई पॉइंट नहीं बनता। लेकिन अब 9100F भी वर्थलेस हो गया है। क्यों? पहली बात तो इंटेल की कुछ नई वनरेबिलिटीज़ आई हैं। वैसे तो वनरेबिलिटीज़ से जो है वो इंटेल के सारे सीपीयू पे अफेक्ट पड़ता है, बट मैं ये बोलूँगा कि हर महीने छोड़ो। अब तो, पहले तो ये होता था कि हर महीने इंटेल के सीपीयू में कुछ फ्लॉ निकल के आता था, लेकिन अब तो हर हफ्ते की बात हो गई। मतलब हर हफ्ते कुछ ना कुछ इंटेल के सीपीयू के अंदर फ्लॉज या वनरेबिलिटीज़ जो है वो निकल के आ रही हैं। और अभी जो है एक हाल फिलहाल में न्यूज़ चल रही है कि एक ऐसी वनरेबिलिटी इनके अंदर निकल के आई जिससे 2 गुना परफॉर्मेंस कम हो जाएगी। 2 गुने से लेके 20 गुना तक आपकी परफॉर्मेंस कम हो सकती है। सोच के देखो, मैं परसेंट की बात नहीं कर रहा हूँ कि 2% परफॉर्मेंस कम हो जाएगी, मैं बोल रहा हूँ 2 गुना, या फिर हो सकता है 20 गुना, डिपेंडिंग कि क्या सिनेरियो है, क्या चीज़ें हैं। मैंने उस वनरेबिलिटी के बारे में ज़्यादा रिसर्च नहीं करी, मैंने सिर्फ न्यूज़ पढ़ी, तो मैं ज़्यादा आपको डिटेल में जाऊँगा नहीं। बात करते हैं Ryzen 5 1600 की। क्यों मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ इसे 9100F के ऊपर? पहली बात तो ये सिर्फ 400 से 500 रुपये ऊपर मिलता है 9100F से। जो तुम्हें Ryzen 5 1600 है, ये तुम्हें नॉर्मली 8,000 से 8,500 के आसपास देखने को मिलेगा। एंड 9100F भी तुम्हें उसी के 400-500 रुपये के डिफरेंस में देखने को मिलेगा। मतलब उससे 400-500 रुपये कम जो है वो तुम्हें 9100F देखने को मिलेगा। लेकिन 400-500 रुपये एक्स्ट्रा दे के अगर तुम्हें 9100F की जगह पे 1600 मिल रहा है, तो तुम्हें वहाँ पे 6 कोर्स मिल रहे हैं, 12 थ्रेड्स मिल रहे हैं, तुम्हें 50% जो है वो कोर काउंट पे इंक्रीज देखने को मिल रहा है, जो कि, और ऊपर से थ्रेड्स भी जो है तुम्हें साइमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग देखने को मिले, यानी कि इसके अंदर हाइपर थ्रेडिंग है, इंटेल की टर्म्स में हाइपर थ्रेडिंग। तो एक तरीके से जो है वो तुम्हारे लिए बेनिफिशियल है। और अगर तुम 9100F को तुम फॉर एग्जांपल 2060 या 2070 जैसे ग्राफिक्स कार्ड के साथ पेयर करोगे, तो तुम भी जानते हो लोग तुम्हें क्या बोलेंगे। लेकिन अगर तुम Ryzen 5 को पेयर करोगे, पहली बात तो तुम्हें बॉटलनेकिंग का भी इशू नहीं आने वाला, और ना तुम्हें कोई कुछ बोलेगा इंटरनेट पे। और अभी के लिए अगर तुम 1650 सुपर या फिर RX 570 के साथ 9100F को पेयर करने की सोच रहे थे, और अगर तुम फ्यूचर में कभी मान लो तुम्हारा प्लान बन जाता है भाई, तुम्हें कहीं से 2070 सुपर का बजट तुम ले लेते हो, या तुम कोई और ग्राफिक कार्ड लेते हो लाइक 2060 सुपर, 5700 XT, इस टाइप का तुम कोई ग्राफिक कार्ड लेते हो, तुम्हें 2K में गेमिंग खेलने के शौक हो जाते हैं, तुम्हें अच्छे खासे फ्रेम्स चाहिए भैया अब, तो अब जो है वो तुम 9100F के ऊपर थोड़े ना यूज़ करोगे। 9100F की जगह पे अब तुम, अगर तुम 1600 लेते हो, तो तुम उसके साथ इजीली 5700 XT, 2070 सुपर, 2060 सुपर इजीली पेयर कर सकते हो, मतलब इजीली। प्लस बहुत सारे लोग जो होते हैं उनको ओवरक्लॉकिंग नहीं करनी, आई नो कि तुम्हें ओवरक्लॉकिंग नहीं करनी, लेकिन तुम्हारे पास एक ऑप्शन है कि अगर कल को तुम्हें अपनी सीपीयू की परफॉर्मेंस कम लगती है, तुम्हें दिक्कत होती है, तुम्हें कहीं पे कुछ परफॉर्मेंस एक्स्ट्रा चाहिए किसी एक सर्टेन वर्कलोड में, तो देन तुम्हारे पास रैम ओवरक्लॉकिंग का ऑप्शन है, तुम्हारे पास सीपीयू ओवरक्लॉकिंग का ऑप्शन है। 9100F में तुम दोनों में से कुछ भी नहीं कर सकते, ना तुम रैम ओवरक्लॉक कर सकते हो, ना तुम सीपीयू ओवरक्लॉक कर सकते हो, तो क्या सेंस बनता है? प्लस 1600 की जगह पे अगर कहीं से तुम्हें 1600AF मिल जाता है, तो तुम्हारी चांदी हो गई, क्योंकि तुम्हें जो है वो 1600 की प्राइस में Ryzen 5 2600 मिल रहा है। क्योंकि तुम्हें पता होगा 1600AF के अंदर जो है वो नाम का 1600 है, लेकिन अंदर से वो Ryzen 5 2600 है, जो कि वैसे तो इंडिया में मिलना मुश्किल है Ryzen 5 1600AF। बट अगर तुम अली एक्सप्रेस से कहीं से मंगाते हो, या तुम कहीं और से इंपोर्ट करके लेते हो, देन तुम सोचो तुम्हें Ryzen 5 1600 की प्राइस में 2600 मिल रहा है, देन उस पॉइंट पे तो मैं तुम्हें बोलूंगा कि तुम्हें i5 9400F से भी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है कई टास्क में। तो एक तरीके से तुम्हारी चांदी ही चांदी है। प्लस अगर तुम i3-9100F लेते हो, i3-9100F की जगह पे तुम क्या लोगे ज़्यादा से ज़्यादा? फॉर एग्जांपल तुमने मान लो सस्ते सस्ता H310 मदरबोर्ड लगा लिया, या B365 मदरबोर्ड लगा लिया, तुम ज़्यादा से ज़्यादा उसमें i7 लगा पाओगे। i7 की प्राइसेस देखी हैं कितनी महंगी हैं। और अगर चलो तुमने i7 लगा भी लिया, i7 कितनी हीट निकालता है, चलो वो भी छोड़ दो, हीट भी छोड़ दो तुम, वो भी एक पल के लिए नॉन लॉजिकल चीज़ है, वो भी चलो मैं एक पल के लिए साइड रख देता हूँ। i7 लगाओगे तुम इस ज़माने में,
सेंस ही नहीं बनता। नॉन अपग्रेडेबल प्लेटफॉर्म। अगर तुमने i7 लगा भी दिया तो तुम नेक्स्ट जनरेशन की सीपीयूज नहीं लगा पाओगे। क्यों नहीं लगा पाओगे? क्योंकि इंटेल सपोर्ट नहीं करता, इंटेल नहीं सपोर्ट करता। लेकिन अगर तुम आज एक B450 मदरबोर्ड के साथ Ryzen 5 1600 लेते हो, एक सस्ते से MSI का B450 Pro VDH या Pro VDH Max, इस टाइप के मदरबोर्ड के साथ तुम Ryzen 5 1600 लेते हो, तुम ना केवल तुम उसके अंदर जो है वो फ्यूचर में Ryzen 5 3600 लगा सकते हो या 2600 लगा सकते हो, 3700X लगा सकते हो, या फिर अगर तुम्हारा मदरबोर्ड का मैन्युफैक्चरर सपोर्ट करता है तो देन तुम BIOS अपडेट के बाद इवन 4th जेन भी लगा पाओगे। उसमें 4th जेन की जो अभी आए भी नहीं है, तुम इसमें वो भी लगा पाओगे। मतलब तुम्हें 3 जनरेशन का सपोर्ट मिल रहा है। तुम्हें राइजन की फर्स्ट जेन यानी कि 1600, 1700, 1800X ये सब जो सीपीयू है इनको तो तुम अपग्रेड कर ही सकते हो। तुम राइजन 5 2600, 2700, 2700X इन सब में भी अपग्रेड कर सकते हो। तुम चाहो तो अपग्रेड कर ले राइजन 5 3600, 3700X, 3800X इन सब में भी अपग्रेड कर सकते हो। और तुम्हारे पास एक बेटर अपग्रेड ऑप्शन रहता है अगर तुम AM4 प्लेटफॉर्म की तरफ जाओगे। एंड अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी रहती है देन तुम 4th जेन के राइजन सीपीयूज को भी उसमें लगा सकते हो। तो एक तरीके से तुम्हें अच्छा बेटर ऑप्शन देखने को मिल रहा है राइजन के साथ। एंड तुम भी जानते हो कि नए नए कॉन्सोल्स आ रहे हैं, नए नए कॉन्सोल्स के साथ नए नए गेम रिलीज होंगे, नए नए गेम डेवलपर जो हैं वो कॉन्सोल्स के लिए अच्छे अच्छे गेम्स बनाएंगे। एंड क्योंकि कॉन्सोल्स के अंदर राइजन सीपीयू एंड राइजन का ग्राफिक्स कार्ड है, मतलब AMD का नावी ग्राफिक्स कार्ड है, एंड प्लस क्योंकि उसके अंदर 8 कोर का सीपीयू है, दोनों कॉन्सोल्स के अंदर आई थिंक 8 कोर के सीपीयू लगे हुए हैं, 8 कोर 16 थ्रेड जेन बेस्ड सीपीयू है वो। और जब गेम डेवलपर कॉन्सोल्स के लिए गेम बनाते हैं तो वो ऑफकोर्स कॉन्सोल के हार्डवेयर को ध्यान में रख के बनाएंगे, तो यानी वो 8 कोर्स को ध्यान में रख के बनाएंगे। अब जब वो 8 कोर्स को ध्यान में रख के गेम डेवलप कर रहे हैं तो भैया गेम जो है वो हाई कोर काउंट को जो है वो यूटिलाइज करेंगे, यानी कि फ्यूचर के आने वाले गेम्स तुम्हारे वो जो 6 कोर 12 थ्रेड जो तुम्हें Ryzen 5 1600 में मिल रहे हैं उनका फुल यूज करेंगे। इवन जो तुम्हारे लेटेस्ट गेम्स है, जो तुम्हारे एकदम लेटेस्ट नए नए गेम्स आ रहे हैं वो यूज करते हैं तुम्हारे मल्टीपल सीपीयू कोर्स को, वो एडवांटेज लेते हैं उन सीपीयू कोर्स का। हाइपर थ्रेडिंग, मल्टी थ्रेडिंग, साइमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग, इनका वो एडवांटेज लेते हैं। बैटलफील्ड 5 इसका एक सबसे बेस्ट एग्जांपल है। अगर तुम बैटलफील्ड 5 में i5 9400F और Ryzen 5 2600 की परफॉर्मेंस देखोगे तो तुम्हें हो सकता है एवरेज फ्रेम रेट्स में i5 9400F की परफॉर्मेंस ज़्यादा दिखे, लेकिन जब फ्रेम टाइम कंसिस्टेंसी की बात आती है 1% एंड 0.1% लॉस की जिनकी हम बात करते हैं, अगर तुम उनको देखोगे तो तुम्हें वो Ryzen 5 2600 में ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा एज कम्पेयर टू 9400F। क्यों? क्योंकि वो नया गेम है, नए गेम्स जो हैं वो हाई कोर काउंट की तरफ बढ़ रहे हैं। इवन अब तो तुम्हारा इंटेल भी नई नई जनरेशन में हाइपर थ्रेडिंग एंड जो तुम्हारे i9 वगैरह, एंड अब तो तुम्हारा इंटेल भी 6 कोर 8 कोर इवन अब तो 10 कोर का सीपीयू आने वाला है। तो जब इंटेल ही तुम्हारे नंबर ऑफ कोर काउंट बढ़ा रहा है तो ऑफकोर्स गेम डेवलपर भी हाई कोर काउंट्स के हिसाब से गेम को डेवलप करेंगे ताकि वो उसको यूटिलाइजेशन उसका अच्छे से हो पाए। ठीक है, तो वहाँ पे तुम्हें इन फ्यूचर अगर तुम चाहते हो कि 2-3 साल तक तुम्हारा सीपीयू एकदम बढ़िया रहे, चलता रहे, तो मैं तुम्हें यही रिकमेंड करूंगा कि तुम हाई कोर काउंट की तरफ जाओ। मैं आज उन लोगों से सवाल पूछता हूँ जिन्होंने 2 साल पहले G4560 खरीदा था। क्या हाल है भाई लोग? G4560 कैसा चल रहा है? लेटेस्ट गेम चला के मतलब कितने FPS मिल रहे हैं? मैं उन लोगों से सवाल पूछ रहा हूँ जिन्होंने 1050 Ti लिया था। कैसे चल रहा है 1050 Ti? 60 FPS लेटेस्ट गेम्स में तो नहीं मिलते होंगे, हाई सेटिंग्स में। पुराने गेम्स में मिलते थे ना 60 FPS, अब नहीं मिलते। लेकिन आज जिन लोगों ने मेरी बात सुन के RX 570 लिया था 1050 Ti की जगह पे, उनको आज भी अच्छे FPS मिल रहे होंगे 1050 Ti से। ठीक है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ अभी के लिए अगर 4-5 रुपये एक्स्ट्रा दे सकते हो, गो विद Ryzen 5 1600। तो उम्मीद है तुमको ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के बीच में शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।